सबसे पहले पिस्टन और पिस्टन रिंग को चेक करते हैं क्योंकि यहीं से इंजन की लाइफ तय होती है। पिस्टन रिंग सही ग्रूव में लगती है और रिंग गैप को अलग अलग डायरेक्शन में रखते हैं ताकि कंप्रेशन लीक ना हो। अब पिस्टन को सिलेंडर में डालते वक्त रिंग कंप्रेसर का इस्तेमाल करते हैं ताकि रिंग टूटे नहीं और सिलेंडर स्क्रैच ना हो। सिलेंडर के अंदर प्रॉपर ऑयल लुब्रिकेशन जरूरी है। ड्राई पिस्टन डालना सीधी डैमेज है। अब कनेक्टिंग रोड की डायरेक्शन देखिए। रोड का मार्किंग क्रैंकशाफ्ट की तरफ रहता है। उल्टा लगा तो इंजन बैलेंस खराब होगा। ये सिर्फ फिटिंग नहीं है, ये इंजन असेंबली की बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। पिस्टन डालते वक्त क्रैंकशाफ्ट को फ्री पोजीशन में रखते हैं ताकि रोड जर्नल पर सही से बैठे। मेरे साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। राधे कृष्ण।